मैगी पोर्टेबल 60% मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। इस कीबोर्ड में आपको मिल जाता है मैकेनिकल ऑटोम्यू ब्लू स्विचेस। अब अगर आप ये कीबोर्ड प्रोग्रामिंग, टाइपिंग या ऑफिस वर्क के लिए यूज़ करना चाहते हो तो ब्लू स्विचेस आपके लिए बढ़िया रहेंगे बिकॉज ऑफ देयर टाइपिंग स्पीड, एक्यूरेसी, क्लिक साउंड, कंफर्ट एक्सेट्रा। तो अगर आप गेमिंग के लिए कीबोर्ड ढूंढ रहे हो तो यू शुड गो फॉर ब्राउन और रेड स्विचेस। इसी के साथ आपको इसमें 15 बैकलाइट मोड्स मिल जाते हैं और इसमें आपको फुल 68 एंटी कोस्टिंग कीज मिल जाती है। अब अगर आप इस कीबोर्ड को जनरल वर्क के लिए यूज़ करने वाले हो तो ये आपके लिए बढ़िया रहेगा कंसिडरिंग इट्स लुक्स, रिव्यूज़ एंड बिल्ड क्वालिटी। यू शुड गो फॉर इट। पर ये वायरलेस नहीं है। बाकी गेमिंग के लिए इस प्राइस पॉइंट पर आपको और भी बढ़िया कीबोर्ड्स मिल जाएंगे। You can check out the video in the comment section to know more and subscribe for more PC related content.